Good afternoon, ladies and gentlemen. India is the largest democracy in the world. Actually, India is the largest democracy in the history of the world. In May 2019, when the election took place, for the first time, almost 900 million human beings had the right to vote for electing a leader of a nation. This has never happened before in the history of this world. And in the world of democracy, India is the best student. We say what we want to say, when we want to say it, and how we want to say it. The gentleman before us was speaking about how it took so long to build the bridge in Bombay, the sea link. And it takes minutes in China to do something. Well, ladies and gentlemen, China does not allow its citizens to vote. We vote regularly in this country. It's a huge achievement for a country of 1.3 billion people. And in this democracy, one of the best things is the media. We have all kinds of media. We have all kinds of anchors. We have all kinds of channels. And 24/7, they take a position. They tell us what is happening, what we need to know. And so many of our opinions are based on this. Since the Pulwama attack and the Balakot strike and the 2019 election and now the upcoming visit of the US President Donald Trump to India, television has yet again evolved to a different level, especially television news. I must thank Business World of having given me the opportunity to present before you some of the finest news anchors in this country who are normally not panelists in their own debates. So here I have a chance to grill them like they grill the other debaters. We are going to discuss a very important issue today, and that issue is objectivity in news television. Does news television at some stage become propaganda? Does it become a tool for a political party to send its message? And even more, you know, going beyond that, what is the role of a news editor or a news anchor today? To take a side or to remain consistent with the editorial policy of a network? We have had a preliminary discussion and we have very strong opinions on all of these subjects. But I'm going to start with the only lady today on the panel, Ms. Palki. You have had experience in multiple channels and now you're running Wion. Where do you think is Indian news networks as far as objectivity is concerned? Well, I think objectivity is in short supply, I have to admit, in the Indian media or media anywhere in the world. With the changing dynamics, with news and information, there's a glut of information. There was a time when it was said that if you don't read the newspapers, you're uninformed. If you read them, you're misinformed. Today, information is available online. And if we speak only about television news, I think people don't come to you necessarily for information. They come to you for validation. And so every channel has devised, or every anchor has devised for himself or herself, a position that he or she takes. And then people come because people want to hear what they believe in. And so, yes, you could say that objectivity is not always respected. But at the same time, I believe that the viewers have the ability to differentiate what is objective and what is propaganda. Mm. And beyond a point, all news tends to become propaganda. It depends on what headline you pick, how you phrase it, what adjectives you use. So it's, I don't want to paint this with broad strokes, but I do want to say that yes, objectivity can sometimes be compromised.
to take a stand. Rohit ji, aisa ho raha hai kya? Kuch networks propaganda hai, baki fir bhi thode se objective hai. Main yahan kisi pe aarop lagane nahi baitha hu. Ji. और ना ही किसी की तरफ से सफाई देने बैठा हूं। नहीं, बट आपको इस सवाल का जवाब देना पड़ेगा। आगे बता रहा हूं। आगे बोल दीजिए, नेशन वांट्स टू नो और नॉट। तो मैं आगे बढ़ूं। एक छोटी सी कहानी सुना देता हूं। जी। मैं यूजुअली जब भी व्यूअर्स के साथ इंटरेक्ट करता हूं तो कहानियों के साथ करता हूं, सो दैट चीजें आसान हो जाए। एक गाँव में हाथी आ गया जी। और गाँव वाले सब हाथी देख के आए, सब बात कर रहे थे हाथी के बारे में कि हमने हाथी देखा। पांच लोग वहां ऐसे थे गांव में जिनकी आंखें नहीं थी, नेत्रहीन थे, अंधे थे। उनके भी मन में हुआ कि जाएं हम भी हाथी देखें, तो वो कैसे देखेंगे। वो पहुंच गए, उसको किसी के हाथ में टांग आई तो उसने कहा कि तो पेड़ के तने जैसा, किसी के हाथ में सूंड आई तो उसने कहा कि पाइप के जैसा, किसी के हाथ में पूंछ आई तो उसने कहा कि ये तो पेड़ से लटकी हुई जड़ के जैसा है, किसी के हाथ में दूसरी टांग आई तो उसको लगा कि खंभे के जैसा है। तो उनमें आपस में झगड़ा हो गया कि भाई ये तो ऐसा है, ये तो ऐसा है, ये तो ऐसा है। तो एक बुद्धिमान आपके जैसा वहां से गुजर रहा था, उसने देखा, भाई क्यों लड़ रहे हो? तो उन्होंने कहा कि भाई हमने हाथी देखा है और हाथी को महसूस किया, ये कह रहा ऐसा है, मैं कह रहा हूं ऐसा है। तो उसने कहा कि बॉस, आप सब लोग सही हो अपनी अपनी जगह जी। कोई गलत नहीं है आप में से, लेकिन पॉइंट यह कि आप सब अलग अलग तरीके से उसको देख रहे हो। सबको एक साथ ले आओ, वो जब एक साथ आप करके देखोगे तब आपको पता चलेगा कि हाथी कैसा है। तो एक न्यूज चैनल का काम क्या है? न्यूज चैनल का काम यह है, या न्यूज प्रेजेंटर का काम यह है कि ठीक है, उधर भी एक फैक्ट है, उधर भी एक फैक्ट है, उधर भी एक फैक्ट है, वो सूंड भी ले आए, पूंछ भी ले आए, टांग भी ले आए, सब कुछ लाए और फिर दर्शक के सामने रखे, तो वो ऑब्जेक्टिव कहलाएगा। और अगर उसमें से कोई एक पार्ट वो मिस कर देगा तो दूसरे लोग जिन्होंने दूसरा कोने में कोई हिस्सा देख रखा तो वो कहेंगे नहीं साहब, ये ऑब्जेक्टिव नहीं है, ये तो झूठ बोल रहा है। वो झूठ नहीं बोल रहा हो सकता अपनी तरफ से, जरूरी नहीं है। आज का दौर न्यूज रूम में जो शब्द इन्होंने इस्तेमाल किया ना, वो डायनामिज्म का दौर है। आपसे एक चीज छूट गई है, वो दूसरे कोने में कहीं पड़ी हुई है, हो सकता है आपको थोड़ी देर के बाद मिले, लेकिन उस थोड़ी देर में अगर आपने जल्दीबाजी कर दी है फैसला सुनाने में, जो कि आपका काम नहीं है लेकिन आप सुना देते हैं, तो फैसला सुनाने में जैसे आपने जल्दीबाजी कर दी है तो लोग आरोप लगाएंगे बॉस आप ऑब्जेक्टिव नहीं है, आप तो एक तरफे। बट एक बात है, आप हाथी की बात कर रहे हैं, कुछ लोग बोलेंगे हाथी ही नहीं था, शेर था। ये तो सर अब उनके लिए तो मैं नमन ही कर सकता हूं कि अगर हाथी को शेर बता दें। बट ऐसा भी हो रहा है सर, मुझे लगता है ये थोड़ा अतिशयोक्ति है जो आप कह रहे हैं। अच्छा। हाथी को शेर कह देना अतिशयोक्ति है। वो कहेंगे हाथी, थोड़ा वजन घटा बढ़ा सकते हैं, छोटा बड़ा कर सकते हैं उसको, लेकिन बताएंगे हाथी, हाथी को शेर कर दें ये तो सर नाइंसाफी हो जाएगी बिल्कुल। मतलब इस देश में सारे ही अंधे नहीं बैठे हुए ना। भूपेंद्र जी, मुझे ऐसा लगता है कि जो ऑब्जेक्टिविटी बनाम जो सब्जेक्टिविटी डिबेट है ना, ये इसको आप सिर्फ मीडिया से न जोड़ के अगर आप इसको एक सामाजिक परिवेश में अगर देखें, तो मेरा ऐसा मानना है दैट देयर इज नथिंग कॉल्ड ऑब्जेक्टिविटी एनी मोर। वाज देयर ऑब्जेक्टिविटी मे बी 15 इयर्स बैक, मे बी देयर वाज, मे बी देयर वाजंट। आई थिंक दैट व्हाट हैज हैपेंड इज दैट विद दिस एडवेंट ऑफ सोशल मीडिया, अभी रोहित भाई किस्सा सुना रहे थे, मैं भी आपको कहानी बताता हूँ कि एट द टाइम आई एम टॉकिंग अबाउट 10 इयर्स बैक when Twitter was, you know, was beginning to enter into newsrooms. तो हमारी जो मॉर्निंग न्यूज मीटिंग होती थी उसमें हमारे एडिटर साहब, आई स्टार्टेड टू सी दैट ही वॉज गेटिंग एंग्री एंड एंग्रियर जी बाय द टाइम ही वुड कम टू द मीटिंग। तो वी स्टार्टेड आस्किंग मी, बॉस व्हाट्स हैपनिंग, व्हाई यू नो लूजिंग योर कूल, यू नो ट्विटर पे ये चल रहा है, ये हैशटैग चल रहा है, ये ट्रेंड चल रहा है। नाउ इन द प्री ट्विटर एरा द सेम एडिटर वुड कम एंड वुड थिंक इन टर्म्स ऑफ, अच्छा 10 रिपोर्टर हैं, इनकी क्या कहानी है, क्या पूरे देश में क्या हो रहा है, नहीं हो रहा है। So what has fundamentally changed, which has led to this debate between is there objectivity or is there no objectivity, is that social media has taken complete control. You know, hashtags. अभी देखिए जो moderator थी, कितनी बार उन्होंने कहा कि hashtag हमारा ये है news। अब इतने anchor यहाँ पे बैठे हैं, उनसे फर्क नहीं पड़ता है hashtag क्या है, उससे फर्क पड़ता है। So जो editorial पहले होते थे अखबारों में, अब वो basic news हो गए हैं। चक्कर क्या हो गया है, एंड आई एम श्योर यू विल ब्रिंग दिस सब्जेक्ट अप लेटर, चक्कर क्या हो गया है कि जो बिजनेस मॉडल्स हैं, जो फाइनेंशियल मॉडल्स हैं ऑफ कन्वेंशनल न्यूज प्लेटफॉर्म्स, एंड इट्स एप्लीकेबल वेदर इट्स प्रिंट और इट्स टेलीविजन, जर्नलिज्म टुडे, रियल जर्नलिज्म इन टर्म्स ऑफ अनकवरिंग बिग स्टोरीज, इन टर्म्स ऑफ डूइंग फाइनर स्क्रूटनी ऑफ डेटा, व्हिच आई थिंक इज द बिगेस्ट प्रॉब्लम, वी जस्ट डोंट नो व्हिच डेटा टू बिलीव टुडे,
सरकार कुछ डेटा को सप्रेस कर देती है या जो कुछ डेटा आता है उसके ऊपर बहुत सवाल या निशान लगते हैं, वो काम तो कुछ ऐसे कुछ ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं जो कि स्क्रूटनी कर रहे हैं। कम से कम मुझे याद नहीं आता कि टीवी चैनल्स में कोई इस तरीके का प्लेटफॉर्म हो या बड़े बड़े अखबारों में इस तरीके का प्लेटफॉर्म हो कि आप सरकार के डेटा को आप स्क्रूटिनाइज कर सके। और उसका कारण ये है कि अब कमोबेश अक्रॉस द बोर्ड आई डोंट सी इन्वेस्टमेंट्स बीइंग मेड इन टर्म्स ऑफ रिपोर्टिंग टैलेंट। आई डोंट सी इन्वेस्टमेंट्स बीइंग मेड इन लेटिंग पीपल just go and you know and do stories. In 2002, I remember, as far younger, and I was in a different organization, I was given an ambassador car and a cameraman for one full month. UP elections ho rahe the aur mujhe car koi OB van kuch nahi thi, ek wo center tha Lucknow mein aur us zamane mein VSATs hote the, mere khayal se kisi private company ke kuch unhone shuru kiya tha kuch unhone. I would just travel because I did not have this pressure on my head that you know that I have to deliver something by the end of the day. I mean, those days are now gone, long gone. There is just no money to be spent really on you know an extensive, massive ground reportage. Jab wo possible nahi hai. Isiliye objectivity khatam hoti ja rahi hai. But you're competing with Twitter at one level, and you know the business model at another level. Just look, yeah. You look at hamari jitne hamare mitra baithe hain yahan par, hum sab log अपने प्रोग्राम को पहले ट्विटर पे हम लोग ज्यादा प्रमोट करते हैं कि ये मेरा हैशटैग है। मैं जब खुद अपनी टीम की मैं मीटिंग लेता हूं तो हमारा डिस्कशन इस पे होता है कि हैशटैग क्या होना चाहिए, हमारे कवरेज का हैशटैग क्या होना चाहिए, उस पे डिस्कशन होती है। यू आर नॉट द ओनली वन, द यूएस प्रेसिडेंट आल्सो डज दैट, दैट्स द वे, व्हिच इज व्हाई आई एम सेइंग दैट दिस डिबेट देयरफॉर नीड्स टू लुक एट व्हाई इट हैज हैपेंड। है वो तो सच्चाई है कि हो गया ये, क्यों हुआ उस पे सोच। देयर इज अनदर चैलेंज, आप टीवी पे कुछ दिखाते हैं, एक व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी है और व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी कुछ और बता रही है आपको। भारत का इतिहास दोबारा लिख दिया उसने, अब बहुत सारे लोग उसमें ग्रेजुएट भी कर चुके हैं, पीएचडी भी कर चुके हैं उस यूनिवर्सिटी में। अब उससे आप कैसे डील करेंगे? दैट्स फेक न्यूज रियली। या व्हिच दैट्स द चैलेंज। आई एम सेइंग द रियल प्रॉब्लम इज दैट द एबिलिटी टू डू अ फाइनाइट स्क्रूटनी ऑफ डेटा टुडे इज इम्पॉसिबल। से व्हेन द गवर्नमेंट When the party in power will say that I have created X number of jobs, but a member of Prime Minister's Economic Advisory Council will come out and say that, you know, this data which will give you an accurate picture is being suppressed by the government. So how do you come to a conclusion? Ab ya to aisa ho ki saab usko agenda bana ke aap usko chalaiye, nahi chalta hai. Uske bhi apne alag karan hai, uspe bhi hum charcha kar sakte hain. My real problem today with our industry is that I just don't see anywhere. I just don't see hard reportage taking place. I don't see any attempt really being made to get hold of stories which we do not know of. Hum kamobesh kya ho raha hai ki theek hai kahin EMU mein kuch aur hum kuch sting kar denge, hum yahan kuch kar denge, idhar udhar, wo sab hum log karte rehte hain, wo to rehta hai, lekin is prakar ki reportage jiski aap fake news se jiski aap nipatne ki baat kar rahe hain, bahut mushkil hai aaj ke liye. Sumit ji, you agree with that? Thank you. Sahmat hain? दो तीन चीज़ें बोलना चाहूँगा अभी तक का जितना डिस्कशन हुआ। पहली बात तो आपने व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी की बात की, तो मेरा ऑब्जेक्शन यहीं पे है कि आप उसको आप कम से कम इस मंच पे बैठ के यूनिवर्सिटी मत बोलिए। मैं अगर वो यूनिवर्सिटी तंज था, कटाक्ष था, तो लेट्स इट शुड बी इट्स अ वे ऑफ यू नो, तो हम उसको यूनिवर्सिटी नहीं कह। आपने पूछा कि कैसे व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी सो कॉल्ड पे चीज़ें चलती हैं, उससे बच सकते हैं। मेरे पास एक क्रूड आइडिया है जो मैं जिस पर, क्योंकि मैं हम सब इससे परेशान हैं, व्हाट्सएप से खुश से ज़्यादा परेशान हो गए हैं। पहले खुश थे, मुझे लगता है कि हम सब इसको एग्री करेंगे। आप सब बाकी पैनलिस्ट की मर्जी के बगैर अपनी राय आपको बता रहा हूँ, व्हाट्सएप को पेड सर्विस कर देना चाहिए। पहला काम, फ्री नहीं होना चाहिए। अगर आप अपना मैसेज लिख के फॉरवर्ड फेसबुक में शेयर्स तो नहीं है? नहीं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। मैं चाह रहा हूँ कि वहाँ पर सेंसरशिप हो, क्योंकि अब आप जिसको हम लोग यूनिवर्सिटी कहकर सच मान लेते हैं और लोगों में प्रोपोगेट कर देते हैं तरह तरह से जाने अनजाने में, वो नुकसान ज़्यादा पहुंचा रहा है, फ़ायदा कम कर रहा है। तो पहली चीज़, ओरिजिनल कंटेंट है तो एक्स रुपीज़ का है, फॉरवर्डेड कंटेंट है तो एक्स इंटू फाइव है, और फॉरवर्डेड पिक्टोरियल कंटेंट है तो एक्स इंटू हंड्रेड है। इवी अगर हम ये करने वाले हैं तो मुझे लगता है कि आदमी की जेब से जब पैसा निकलेगा फॉरवर्ड करने का, जो मुफ्त में डायबिटीज़ का इलाज कर दे रहा है, जो मुफ्त में फला बाबा के पास लेके जा रहा है, जो मुफ्त में फला स्कीम की 50 चीज़ें बता दे रहा है, जो बैठे बैठे हिंदुस्तान की हिस्ट्री को बदले जा रहा है, वो मेरे ख्याल से तभी हो सकता है जब आपको उस चीज़ की कीमत पता हो। सुमित जी, लेट्स बी रियल, ऐसा नहीं होने वाला। क्यों नहीं होने वाला? नहीं, क्यों नहीं होने वाला? देयर बिजनेस मॉडल्स आउटसाइड आर कंट्री, दे हैव वैल्यूएशन
which is in billions of dollars. तब तो वो जो चाह रहे हैं, तब तो डॉक्टर लाल वो जो चाह रहा है हम वो कर रहे हैं. नहीं वो ये वो जो चाह रहा है वो जो ज्यादा सब्सक्राइबर उनको मिले और ज्यादा सब्सक्राइबर भारत में मिल सके. जो सुमित कह रहे हैं जी, सुमित अपने लेवल पे एज अ न्यूज प्लेटफॉर्म, हम अपने लेवल पे एज अ न्यूज प्लेटफॉर्म, सामने मिलिंद बैठे हैं वो अपने लेवल पे एज अ न्यूज प्लेटफॉर्म इस चीज से लड़ने की कोशिश कर रहे हैं. आज तक इस देश का इकलौता न्यूज चैनल है जो IFCN सर्टिफाइड फैक्ट चेकर है न्यूज चैनल के तौर पर, और हम एक महीने में 500 स्टोरीज का फैक्ट चेक करते हैं आमतौर पर. कभी प्रेशर ज्यादा होता है तो वो शायद 600 भी हो जाती होंगी या कभी 400 भी रह जाती होंगी. अमूमन 500 स्टोरीज का फैक्ट चेक करते हैं जिसमें हम बताने की कोशिश करते हैं कि बॉस ये जो व्हाट्सएप पे आपके पास आया था या जो फेसबुक पे आपसे शेयर किया गया या आपको मैसेज के थ्रू भेजा जा रहा है बार बार, ये असल में झूठी कहानी है, इसका सच ये है. लेकिन प्रॉब्लम कहाँ आता है कि अब आपको कुल मिला के ऐसे मॉडल खड़े करने पड़ेंगे जहां वो केवल फैक्ट चेकिंग ही करता हो और फैक्ट चेकिंग के नाम पे वो शार्प शूटर ना बन जाए, जैसे कि कुछ बन गए हैं ऑलरेडी खड़े हुए, कि वो फैक्ट चेकिंग भी एक तरफा कर देंगे और उसके बाद उसकी शार्प शूटिंग शुरू कर देंगे. सो वहां पे भी आपको एक लगाम लगाने की आवश्यकता आ गई है. हम अपने लेवल पे करते हैं लेकिन उसकी एक लिमिट है, उसके आगे उसको कम कैसे करें, उसको रोकें कैसे, उस पर एक एक बड़ी चिंता करने की जरूरत है. एक एक बात, मैं आधे साल बाहर रहता हूँ भारत के, मैं भारत में आता हूँ, मैं टीवी देखता हूँ, जब न्यूज चैनल्स देखता हूँ मुझे एक अजीब सी फीलिंग होती है. कुछ चैनल्स हैं जो प्योर एंटरटेनमेंट हो गए न्यूज के मामले में, उनमें सिर्फ शोर शराबा एक किस्म का, यू नो, आप यहां तक कह सकते हैं कुछ चैनल्स के अंदर बदतमीजी भी होती है. कुछ लोगों को आप लाएंगे अपने स्टूडियो में और उनकी बात से आप नहीं एग्री करते हैं, आप सहमत नहीं है, तो आप किसी भी किस्म की बात कर सकते हैं उनके साथ, ये जायज है? अनिल जी, आप एक्सपीरियंस है आपको इस बिजनेस में काफी सालों से, इसके लिए आपको जी बिजनेस देखना चाहिए. मेरे ख्याल से हम एकमात्र चैनल ऐसे होंगे जो कोई पॉलिटिकल डिबेट नहीं करते हैं, और ये सिचुएशन, ये समस्या हमें नहीं आती. लेकिन पॉइंट यही है कि आपके एडिटोरियल कंटेंट में अगर आप एक लाइन ले लेते हैं और फिर उस लाइन पर आप चलते हैं तो वो साफ दर्शकों को नज़र आती है. अब जो उसे पसंद करेंगे वो कहेंगे कि ये चैनल सबसे बढ़िया है, और जो उसे पसंद नहीं करेंगे उन्हें लगेगा कि ये तो अपना प्रोपोगेंडा चला रहा है. हमारे लिए ये काम आसान है, बिजनेस चैनल होने के नाते सिंपल चीज़ें हम बिजनेस स्टॉक्स, कंज्यूमर्स की जो समस्याएं वो कवर करते हैं, वहाँ हम अगर कंज्यूमर्स के लिए बायस होकर उनकी आवाज़ उठा रहे हैं हमें वाह वाही मिलती है. अगर हम कोई स्टॉक रिकमेंड कर रहे हैं और उस स्टॉक में अगर हमारे व्यूअर्स पैसा बना रहे हैं वाह वाही मिलती है. लेकिन वहाँ भी मैं स्टॉक किस तरह से रिकमेंड कर रहा हूँ, या अगर मैं कोई अपना न्यूज़ कंटेंट दे रहा हूँ तो मैं उसे किस तरह से कह रहा हूँ, मेरा एक व्यू पॉइंट है, मैं पोलाइट लेकिन फर्म तरीके से बता सकता हूँ. और दूसरा ये कि मेरी एग्रेशन क्या है, जहाँ मेरी एग्रेशन आ जाती है और मैं ये चाहता हूँ कि आप माने उसे, वहीं दिक्कत है. दूसरी चीज़ है, अगर मैंने कहा कि देखिए ये स्टॉक लीजिए फंडामेंटली बहुत अच्छा है या ये न्यूज़ ऐसी है इसमें ये फैक्ट्स हैं, लेकिन दूसरी तरफ अगर मैं कहूँ कि ये ले ही लीजिए, अगर नहीं लेंगे तो आपकी दुनिया लुट जाएगी, कल ये मिलेगा नहीं, वहाँ प्रोपेगेंडा है. या फिर अगर आप मेरी बात नहीं सुनेंगे, आप मेरा व्यू पॉइंट एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो आप बेवकूफ़ हैं, यही फ़र्क है. तो ये फ़र्क मुझे एज एन एडिटर करना है, तब ऊपर से नीचे तक सब में आएगा. एक बात है इमोशन, आप एज ए न्यूज एंकर यू आर ह्यूमन, ऑल ऑफ अस आर ह्यूमन, इमोशन कब आना चाहिए और कब नहीं आना चाहिए? हर वक्त आना चाहिए. अब एक मैं आपको दो एग्जाम्पल देता हूँ, जब जॉन एफ कैनेडी का असैसिनेशन होता है अमेरिका में, वॉल्टर क्रैंकाइट जो कि बहुत ही मशहूर न्यूज़कास्टर थे टीवी पे आते हैं, और उनको बोलते बोलते ये खबर मिलती है कि ऐसा हुआ है, एंड ही शोड इमोशन एंड दैट वाज अप्रिशिएटेड. अनदर टाइम व्हेन नील आर्मस्ट्रांग लैंडेड ऑन द मून, यू हैड इमोशन ऑफ अ डिफरेंट टाइप. भारत किसी मैच में जीतता है ऑफकोर्स हमें अच्छा लगता है, बट हर रोज उस इमोशन को लाना, हर डिबेट में उस इमोशन को लाना और इतना एक्सट्रीम इमोशन लाना, इमोशन का आना और इमोशन का लाना इसमें बड़ा फर्क है जी. इसी में फर्क है. तो न्यूज एंकर नाच सकते हैं स्टूडियो में? मैं ह्यूमन बीइंग हूं. हाँ, नहीं, बट न्यूज एंकर नाच रहे हैं आजकल. किसी भी चीज से मुझे इमोशन आता तो सही है जी. अगर मेरा मार्केट लाइफ टाइम हाई पर है, सेंसेक्स लाइफ टाइम हाई पर, मैं अगर कूद जाता हूँ तो मैं इमोशन आ रहा है, मैं ला नहीं रहा, राइट? जहां लाने की कोशिश की जाती समस्या वहीं है, वहां आप एक्टिंग कर रहे हैं.
मैं ना भुवन, मैं आपके आपके सवाल को थोड़ा सा उसको एक हल्का सा दूसरे डायरेक्शन में लेके जा रहा हूं। जो इमोशन की जो आप बात कर रहे हैं ना, आस्क योरसेल्फ दिस क्वेश्चन, यू कैन लेवल एनी एलिगेशन अगेंस्ट एनीवन हियर ऑन एनी न्यूज प्लेटफॉर्म एंड मे बी फॉर राइट रीजंस एंड दोज एलिगेशंस विल बी ट्रू, बट आप फिर ये सोचिए कि अगर सब कुछ इतना खराब है तो न्यूज चैनल्स को एडवर्टाइजिंग क्यों मिलती है? देर आर सम वेरी यू नो powerful people across the world who are all big advertisers. If everything is so wrong, and I've asked this question to myself as well, agar hum sab hatred ke peddlers hain, to agar hatred nafrat ke peddlers hain, to phir bhai kyon itna bada jo corporate jagat hai, itni badi jo sab media agencies hain, kyon kar diye? Maine un logon se maine bahut baar pucha hai. Sachchai ye hai ki nobody gives a damn, right? And har Thursday ko wo aapki ek TRP aa jati hai, aur mera Anurag ji se baithe hain, kyunki mera to ye anurodh hai ki इस तरीके के प्लेटफॉर्म को यू शुड यूज इट मे बी टू फिगर आउट दिस बीस्ट कॉल्ड टीआरपी। मैं आप सब लोगों से पूछता हूं, जितने लोग यहां पे बैठे हैं सब मुझे कोई बता दे कि आप अपने जीवन में कभी किसी व्यक्ति से मिले हैं जो कि कहे कि मेरे घर में टीआरपी का मीटर है, कोई भी बता दे। मैं मतलब मैं 20 साल से पुराना डिबेट है और इस पर डेफिनेटली एक पैनल होना चाहिए। देयरफॉर व्हाई इज ऑल दिस आर्ग्यूमेंट की साहब ऑब्जेक्टिविटी है, सब्जेक्टिविटी है, फूहड़पन है, बदतमीजी है, क्या है वो, क्या है कि वो सपोजिटली बिक रहा है और वो सपोजिटली बिक रहा है, उसका एक खरीदार है इसलिए वो चली जा रही है। ये वही बात है कि बॉलीवुड में आपको याद होगा सन 85 से 90 के दशक में वो श्रीदेवी और जितेंद्र की ने कुछ फिल्में आने लगी थी, बड़ी हिट होने लगी थी, तो हर फिल्म का प्लॉट एक ही होता था। न्यूज चैनल्स के साथ भी दिक्कत यही होगी, ये प्लॉट आगे बढ़ ही नहीं रहा। आई थिंक दिस इज ऑल्सो अ पीरियड ऑफ डिसरप्शन। पीपल स्पोक अबाउट व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी। आई बेग टू डिसएग्री। हु आर द पीपल हु आर शेयरिंग थिंग्स ऑन व्हाट्सएप? दे आर इवेंचुअली आवर कस्टमर्स, आवर ऑडियंस. All this while, before the advent of social media, journalists were the agenda setters. मैं तय करूँगा कि आज की बड़ी headline क्या है. और editorial और story में जो फर्क है वो कभी से नहीं था. The moment you decide what is the top story in your show, what is the front page headline in your newspaper, that too is an editorial decision, right? What will you show as an 8-column story and what will be buried in the 10th page is also an editorial decision. What is written on the opinion page is not the only thing that is an editorial. So when your viewer is setting the agenda, then journalists feel a sense of discomfort. कि इनको पता नहीं है न्यूज़ क्या है, खबर तो मुझे पता है। तो कल का अगर एग्जाम्पल लें तो हम एक स्टोरी करते हैं, एक 9 साल का बच्चा, ही इज बींग बुलीड एंड हिज मदर हैज पोस्टेड अ वीडियो एंड हाउ बुलिंग इज अ बिग डील, इट टचेज पीपल्स लाइव्स। बट अ ट्रेडिशनल जर्नलिस्ट विल टेल यू आज की बड़ी खबर है उद्धव ठाकरे सोनिया गांधी से मिले। लोगों के लिए नहीं है वो खबर। तो व्हाट्सएप पे उद्धव ठाकरे की फोटो नहीं शेयर होती है, व्हाट्सएप पे उस 9 साल के बच्चे का वीडियो शेयर होता है। सो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी, इंस्टेड ऑफ डेनिग्रेटिंग इट, आई एम नॉट सेइंग पेडल फेक न्यूज और पेडल थिंग्स विदाउट फैक्ट चेकिंग देम, बट वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट दिस इज व्हाट आवर ऑडियंस वांट्स। मे बी इट्स टाइम फॉर अस टू रीओरियंट आवरसेल्व्स एंड फिगर आउट व्हाट रियल न्यूज इज फॉर पीपल। वी मस्ट फैक्ट चेक बट वी मस्ट ऑल्सो प्रेजेंट व्हाट आवर व्यूअर वांट्स टू सी। दैट्स अ वेरी डीप क्वेश्चन, व्हाट इज रियल न्यूज। बट बिफोर वी गो दैट, राहुल जी आपका व्यू सुनना चाहेंगे। मैं थोड़ा सा पीछे जाके बात करना चाहूँगा। देखिए, प्रिंट के बाद जब टीवी, प्राइवेट टीवी का शुरुआत हुई तो हम लोग फील्ड में जाते थे, रिपोर्टिंग कर रहे होते थे, तो हमारे पे क्या आरोप था? हमारे पे आरोप था कि हम बहुत तेज़ न्यूज़ परोसने के चक्कर में हम सब गलत दिखा रहे हैं, ये प्रिंट का आरोप था हमारे पर। उसके बाद अब सोशल मीडिया है, हम अब टीवी वाले सोशल मीडिया को कोस रहे हैं। तो एक फेज़ है जिसमें टीवी चेंज हो रहा है। पहले एक फेज़ वो भी आया था जब बिल्कुल प्योर न्यूज़ शुरू हुई थी, फिर फेज़ ये भी आया था कि जब हमने भूत और प्रेत ये सब दिखाना शुरू किया था। आज फेज़ जो है वो थोड़ा सा इस तरफ गया है कि हम प्राइम टाइम पे बैठकर जो चीयर लीडर्स बने हैं एक्स पार्टी या वाई पार्टी तक, ये थोड़ा ज़्यादा बड़ा प्रॉब्लम है। क्योंकि इससे पहले, थोड़ा पहले, जिस तरह से बहुत तेज़ से प्राइवेट चैनल्स छोटे छोटे बने और वहाँ पर जो हरकतें हुई, चाहे वो ब्लैकमेलिंग की हरकतें थी या किसी को बुली करने की हरकतें थी, उसने टीवी चैनल्स की या फिर पत्रकारिता की या पत्रकारों की क्रेडिबिलिटी को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाया था। और आज जो हम कर रहे हैं वो शायद और नुकसान पहुँचा रहा है। लोगों का विश्वास जो है हम पर बहुत ज़्यादा उठ चुका है और वो ये नहीं मानते हैं कि हम इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट हैं और हम बहुत साफ़ सुथरी न्यूज़ दिखाते हैं। और इसका रिफ्लेक्शन ये भी है कि जब आप
कोई वीडियो या कोई न्यूज़ दिखा रहे होते हैं. ये मैं आपको इसका एग्जांपल देके शायद ज़्यादा अच्छा होगा कि राज्यसभा टीवी क्योंकि एक ऐसा चैनल है जिसको बारे में ये कहा जाता है कि ये सरकार का चैनल है, जबकि ऐसा है नहीं. वो पार्लियामेंट ऑफ इंडिया के अंडर है और सरकार से कोई खास लेना देना है नहीं. वहाँ पे यूट्यूब, वी आर रियली गुड एट यूट्यूब. 40 मिलियन से ज़्यादा हमारे सब्सक्राइबर्स हैं जो हमें देखते हैं. हम जब कोई, जैसे अब पिछले दिनों हमने फैज़ पर एक प्रोग्राम किया, तो उस पर कमेंट्स किस तरह के आए. कमेंट्स आते हैं, अब ये तो आरएसएस, ये जो है ये अगेंस्ट हो गए हैं, मतलब ये लोग जो हैं ये पूरी तरह से कांग्रेस और लेफ्ट के चैनल बन गए हैं. ये कमेंट्स कहाँ से आ रहे हैं? ये व्यूअर्स के अकाउंट में, व्यूअर्स के. और ये जो है अगेंस्ट हो गए हैं सरकार के, और ये कैसे कर सकते हैं, और ये कैसे ये चला सकते हैं, इस तरह के कमेंट आते हैं. फिर हम आगे जाके एक गुलवर्कर पर एक वीडियो क्रिएट करते हैं, तो जब हम वो प्रोग्राम करते हैं तो ये बोला जाता है कि अच्छा ये जो है अब इस चैनल का जो है आरएसटीवी का आरएसएस करण हो गया है, अब ये बीजेपी के हो गए. तो ये कमेंट्स, मैं इसको नहीं कह रहा कि ये गलत कमेंट्स है, मैं ये कह रहा हूँ कि ये लोगों का रिफ्लेक्शन आपके ऊपर, विश्वास जो है पत्रकारों के तौर पर, जो उनका विश्वास टूटा है उसका रिफ्लेक्शन है. और ये पत्रकारों को सोचने की ज़रूरत है कि ये जो विश्वास टूटा है इसे संभालना कितना ज़रूरी है. एक सर, मेरा सवाल है, मेरा एक सवाल है, बोलिए. मैं, क्योंकि बुरा मत मानिएगा, मतलब आप और हम एक जनरेशन का अंतर कहा जा सकता है ना, कि हम शायद बहुत छोटे थे, टीवी देख रहे थे, तब आप लोग टीवी भारत में शुरू हो रहा था उस पर पत्रकारिता कर रहे थे. आज की तारीख में जब हम यहाँ बैठकर ये चर्चा कर रहे हैं कि रात में कोई 9 बजे प्राइम टाइम में चीयर लीडर हो जा रहा है, सर क्या ऐसा इसलिए कि हम उसको चीयर लीडर खुल के बोल रहे हैं, वो पकड़ में आ जा रहा है, या वो बता के कर रहा है, और इससे पहले लोग जो कर रहे थे वो बता के नहीं कर रहे थे? अचानक एक दिन एक्सटिंग ऑपरेशन आता था, पता लगता था न्यूज रूम में मंत्रिमंडल डिसाइड हो रहे हैं, तब मालूम पड़ता था कि बॉस आपको जो परोसा जा रहा था वो न्यूज नहीं थी, वो कुछ और ही आइटम था, और आप खाए चले जा रहे थे उसको. सो उसके लिए जिम्मेदार कौन है? उसके लिए रिस्पॉन्सिबल हम किसको माने? और अगर वो लेगेसी है तो आगे फिर चीजें किधर जाएंगी? या इसको मानने के साथ फेज है, बहुत सारे फेज आए, ये वाला फेज भी पास आउट हो जाएगा जैसा आपने कहा. ठीक है, आपने कहा कि आपका ज्यादा प्रश्न ये है कि हम अगली जनरेशन के लिए क्या एग्जांपल सेट किया. जब मैं टीवी की पत्रकारिता में आया था तो एग्जांपल ये था कि आप जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाएंगे किसी की, तो वहां पर मिलने वाला गिफ्ट जो है आप नहीं लेंगे. हमारा मोटो ये था, मैं मिलिन के संदर्भ में भी एक बात कहूँगा कि मैं स्टार न्यूज में होता था, मिलिन जो है इनपुट हेड थे, और एक खबर हम लोग कर रहे थे मुंबई में, जिसमें मैं एक पॉलिटिशियन के बारे में एक खबर मिलिंद को कह रहा था कि ये खबर पक्की है, और मिलिंद मुझे बार बार कह रहे थे कि और कंफर्म करो, और कंफर्म करो, और कंफर्म करो. तो मिलिंद जिस पोजीशन में थे तो वो ये मुझे बता रहे थे कि एडिटर का धर्म क्या है, ठीक है, और मैं रिपोर्टर के तौर पर ये बता रहा था कि रिपोर्टर का धर्म क्या है. जब ये चीज़ें टूट जाती हैं तो आज की चीज़ें होती हैं. जब हम पत्रकारिता को ये मानते हैं, ये मेरी व्यूज़ हैं, हो सकता है आपके ना हो, किसी और के ना हो, कि हम जो है ओपिनियन मेकर्स हैं. जब हम ओपिनियन देने लग जाते हैं तो पत्रकारिता का दूसरा ही जो रूप है हमें दिखाई देता है. अगर हम इन्फॉर्मेशन दें और ये सोच लें कि जनता जो है वो इतनी समझदार है कि वो अपनी ओपिनियन खुद बनाएगी, तो शायद जर्नलिज्म के प्रति हम ज्यादा चीजें बेहतर. एक बात मैं पूछना चाहूंगा, एक लाइन जोड़ दो. दरअसल पत्रकारिता एक ऐसा आईना है जो हम सब दूसरे को तो दिखाना चाहते हैं, खुद नहीं देखना चाहते जिसमें अपनी शक्ल. दैट्स द बिगेस्ट प्रॉब्लम. इस आईने का फेस हमको भी करना है, और हमको अपनी जनरेशन, जो बात रोहित पूछ रहे हैं, मैंने बात कही वहां पे हम जब बाहर बैठे कॉफी पी रहे थे डॉक्टर लाल जी, कि आपने पूछा आगे क्या 5 साल बाद, तो मैं यहाँ रिपीट कर देता हूँ. ऐसी कोई, मैंने सिर्फ एक चीज कही कि ये बिगड़ तो चुका है, खराब तो हो गया है, अब अगले जनरेशन के लिए हमको ये कोशिश करके जाना है कि और खराब ना हो, जहां है वहां रुक जाए. सुधारेंगे नहीं सुधारेंगे मुझे नहीं पता. मैं बताऊं सुमित, बहुत अच्छी बात कही आपने, और मैं कहूं कि ये जनता भी समझ रही है. हाँ, बिल्कुल. और मैं तो एक ये नई चीज अब मैं देख रहा हूं कि ये जो जितने प्रोटेस्ट जो हमी आपका चैनल, हमारा चैनल, हम लोग इतने दिखाते हैं. आई वॉज सरप्राइज भुवन द अदर डे व्हेन आई रियलाइज आई स्पीक टू रिपोर्टर ऑफ माइन, आई सडनली सॉ कि वो माइक आईडी नहीं था. अच्छा, माइक पे माइक आईडी नहीं था,
तो मैं बड़ा चंबित हूँ, मैंने कहा ये भाई व्हाई आर यू यूजिंग द माइक, तो नहीं सर अगर वो करेंगे ना वो कहते हैं आप फलाना चैनल से आप तो आपका साहब चैनल का तो ये बायस है, तो फिर देन यू नो इट लीड्स टू अ सर्टेन कमोशन, आई फेल्ट सो बैड। मैंने उस दिन ट्वीट भी किया कि मैंने अपने पूरे करियर में मैंने कभी ये नहीं देखा था कि आप जिस माइक को हम लोग अपना दम अपना रेपुटेशन इमेज इतना प्राउड फील करते थे कि उसका आप आईडी निकाल के अब आपको, अब भाई मेरा तो चेहरा ही मेरा आईडी है ना, मैं अपना उस आईडी को निकाल के मैं कहाँ जाऊँगा। तो जनता जो है ना, अगर हम लोग अपने आप को दुरुस्त नहीं करेंगे जनता कर देगी दुरुस्त। बट एक बात मैंने देखी है, एक्सट्रीम आइडियोलॉजीज जो हैं या एक्सट्रीम हेट स्पीच है वो मीडिया के थ्रू मेन स्ट्रीम हो जाती है। तो इस पे कुछ हम अपने जैसे सेल्फ सेंसरशिप टाइप की चीज नेटवर्क्स नहीं कर सकते कि कोई बात बिल्कुल ही गलत कर रहा है उसको 25 दफे दिखाने की जरूरत क्या है? आपको कि आपको उसका भी जवाब दे देता हूँ। बड़े स्ट्रेट फॉरवर्ड कानून है इस देश में, सब चीजों का कानून है जी। इंडस्ट्री की भी अपनी ब्रॉडकास्टिंग ब्रॉडकास्टिंग अथॉरिटी है, हमारे अपने वॉच डॉग्स हैं। एक दो केसेस में ऐसा हुआ कि एक बड़े चैनल या एक बड़े एंकर के खिलाफ चेयरपर्सन ने कुछ स्ट्रिक्चर पास किया, चैनल उस स्ट्रिक्चर को मानने से मना कर दिया, और मानने से मना कर दिया उन्होंने कहा ये भाड़ में गई ये बॉडी, मैं इस बॉडी से बाहर निकलता हूँ, मैं अपनी अलग बॉडी बना लूंगा, उन्होंने जाके अपनी अलग बॉडी बना ली। सो देर आर, चक्कर क्या हो गया है कि हर समस्या का समाधान देखिए कानून नहीं हो सकता, वो हमको अपने आप से लाना पड़ेगा। और जब तक मुझे मेरा जो रियल क्रक्स ऑफ द प्रॉब्लम इज कि जो टीआरपी मैकेनिज्म है ये एक फ्लॉड मैकेनिज्म है। करेक्ट। जब तक ये फ्लॉड मैकेनिज्म और स्टेक होल्डर्स जो उसके बेनिफिशियरी हैं वो उसे निपटना नहीं चाहते हैं क्योंकि बिजनेस चलता है वैसे, जब तक ये मैकेनिज्म नहीं सुधरेगा हम लोग ये जो दलदल है हम लोग इस चक्कर में घूमते हैं। अच्छी बात ये है कि आप ये कह रहे हैं टीआरपी का मैकेनिज्म सुधार लो, कम से कम ये नहीं कह रहे कि टीवी देखना ही बंद कर दो। टीआरपी जहां नहीं, जिन देशों में टीआरपी नहीं होती वहां सब्सक्रिप्शन मॉडल होता है। करेक्ट। सो आई होप नन ऑफ माय व्यूअर्स आर वाचिंग दिस, बट वी आर हेडिंग इन दैट डायरेक्शन। वी वांट गुड क्वालिटी, यू स्टार्ट पेइंग फॉर इट। करेक्ट। इफ यू स्टार्ट पेइंग फॉर इट, एंड वी आर हेडिंग इन दैट डायरेक्शन। वी आर नॉट हेडिंग इन दिस दैट डायरेक्शन। व्हाई नॉट? वी नॉट, व्हाई नॉट? बिकॉज़ मोर एंड मोर डू नॉट वांट टू पे फॉर न्यूज़, दे वांट यू टू डू ऑल द वर्क फॉर देम। न्यूज़ गैदरिंग इज अ वेरी एक्सपेंसिव प्रोपोजिशन। बट द सैटेलाइट टेलीविजन डिलीवर्ड न्यूज़ इज गोइंग टू इवेंचुअली इमिग्रेट इनटू ओटीटी काइंड ऑफ प्लेटफॉर्म। मैं आपको बताऊं, ओटीटी प्लेटफॉर्म दैट इज मेकिंग मनी, इतना भी हमें न्यूज चैनल्स को क्रिटिसाइज नहीं करना चाहिए कि सब खराब हो गया। एक बार मैं किसी पॉलिटिशियन के साथ ट्रेवल कर रहा था, काफी साल पहले की बात है, और उन्होंने भी ऐसे ही बात शुरू की कि आप सब गलत दिखाते हैं, सब नेगेटिव दिखाते हैं, आप क्राइम दिखाते हैं। तो उसका जवाब मैंने उनको जो दिया था वो शायद अब भी रेलेवेंट है कि अगर हम सपोजिटली अपने टीआरपी के लिए, अपने व्यूअर्स के लिए, जिससे हमको एड रेवेन्यू आता है, उसके लिए हो सकता है 50% गलत दिखाते हैं, क्राइम दिखाते हैं, कुछ भी दिखाते हैं, लेकिन वो जो 30-40% सही दिखाते हैं ना जी, वो बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर मैंने वो 50% गलत नहीं दिखाया या ख़राब नहीं दिखाया सो कॉल्ड, तो रेवेन्यू आएगा नहीं, चैनल हो जाएगा बंद, और उसके बाद ना मैं सही दिखाऊंगा ना गलत दिखाऊंगा। तो इसलिए ये जो मजबूरियां हैं ये भी हमें सोच के चलनी चाहिए कि टीवी की अपनी क्या मजबूरियां हैं। और ऐसा नहीं है कि कोई न्यूज़ चैनल ख़राब हो रहे हैं, अगर ऐसा ही होता तो आप डायन और नागिन और ये सब नहीं देख रहे होते जिसकी टीआरपी इतनी। डॉक्टर लाल, यहां बैठे जितने लोग हैं न्यूज़ इस हॉल के अंदर, इनसे पूछ लीजिए कि अखबार जितने का छपता है अगर उतने का मिलने लगे तो ये खरीदेंगे क्या? क्योंकि वो 1.5 रुपए का मिलता है इसलिए आप खरीदते हैं, जिस दिन वो 25 रुपए का मिलेगा आधी सर्कुलेशन खत्म हो जाएगी। सिमिलरली अगर जिस खर्चे पे चैनल चलते हैं, अगर उस खर्चे पे चैनल आपको खरीदने पड़े तो आधे लोग देखना बंद कर देंगे और हम सबके परिवार सड़क पे आ जाएंगे। दूसरा जो सब्सक्रिप्शन मॉडल की जो बात है वो लग रहा है कि उस तरफ जाना चाहिए पर जा नहीं रहा है। बट फैक्ट चेकिंग एंड न्यूज़ गैदरिंग इज कॉस्टली। लगता है कि ये भी बात बहुत लोग कहते हैं कि आप तो साहब पत्रकार हैं, आपका काम ही है कि आप सच्चाई आगे लाएं। अब वो जो पुराने जमाने में वो मेरे देश की धरती वाला जो माहौल था वो तो साहब नहीं है। अगर मुझे भी यहाँ से लखनऊ जाना है, मुझे भी फ्लाइट में जाना है, उसका भाड़ा लगेगा, मैं कहीं होटल में जाऊँगा, गाड़ी चाहिए। सो इट्स एन एक्सपेंसिव बिजनेस टू बी इन, एंड आई हैव नो हेजिटेशन इज सेइंग दिस, इट्स बिजनेस, इट्स नॉट चैरिटी। पीपल एक्सपेक्ट द रिजल्ट्स ऑफ अ चैरिटी,
But it happens to be a business platform. जब तक आप business platform को आप business के नजरिए से नहीं देखेंगे, तब तक आप फंसे रहेंगे इसी चक्कर में. And more or most of the media stocks are listed on exchanges. So every quarter we ask questions. How did you perform? और वो performance नहीं तो हम grill करेंगे कि भाई आपने क्यों perform नहीं किया. तो that is there. But एक point जो सबसे clear है वो ये है कि जितने channel बटे हुए हैं अपनी opinion में, उतने ही दर्शक भी बटे हुए हैं. तो दर्शक भी आज ऐसे हो गए हैं कि उन्हें व्यूज चाहिए, न्यूज नहीं चाहिए. न्यूज लेने वाले लोग बचे नहीं हैं, बहुत कम बचे हैं. न्यूज अरे बड़ा बोरिंग सा चैनल है, खाली न्यूज देता है. तो जहां आपको व्यूज चाहिए तो फिर व्यूज तो चैनल अपने बट इसमें मेरा एक पॉइंट है. जैसे आपने सुना भूपेंद्र ने बात शुरू की तो उन्होंने बताया कि मेरे शो का नाम ही व्यू पॉइंट है, क्योंकि लोग उनसे कहते हैं कि भाई न्यूज तो हम देख रहे हैं, आप अपना व्यू पॉइंट बताओ ना भूपेंद्र भाई, हम आपको देखते हैं, हम आपको इतने साल से देख रहे हैं, अब आपका भी एक व्यू पॉइंट हम जानना चाहते हैं. यही वजह है कि सुमित अवस्थी अपना एक सोशल मीडिया पे शो अलग से शुरू करते हैं जिसमें सुमित का व्यू पॉइंट पता लगता है. भले ही वो टीवी पे शायद उस तरीके से बात नहीं करते होंगे, टीवी पे वो ऑब्जेक्टिव रहते हैं, तीन पार्टी हैं तो तीनों को बराबर थ्रैश करते हैं. लेकिन जब वहाँ सोशल पे उनसे पूछा जाता है कि साहब हम आपका व्यू पॉइंट जानने के लिए यहाँ आए, तो वहाँ पे वो अपना व्यू पॉइंट बता देते हैं. मैं कि भाई ठीक है, ये मेरा अपना प्लेटफॉर्म है, यहाँ मैं बता रहा हूँ. मैं एक चीज ऐड करना चाहता हूँ. हम माफ करिएगा, नहीं हम ये समझते हैं कि वो हमारा व्यू पॉइंट जानना चाहते हैं या जिन एक्सपर्ट्स को आपने बुलाया है उनका व्यू पॉइंट जानना चाहते हैं. प्रॉब्लम यहाँ है. प्रॉब्लम ये है कि मैं एज ए जर्नलिस्ट, क्या दर्शक जो है वो मेरा व्यू पॉइंट जानना चाहते हैं या जिन एक्सपर्ट्स को मैंने बुलाया हुआ है वो लोग क्या सोचते हैं, क्योंकि वो डोमेन के एक्सपर्ट हैं, मैं उनको जानना चाहता हूं. राहुल भाई, मैं आपकी इजाजत से इसका आंसर देना चाहूंगा. एक छोटा सा सर्वे कराया था जिस चैनल में पहले था मैं, न्यूज 18 में, भूपेंद्र को पता होगा. यही सवाल पूछा गया हमने अपने ग्रुप डिस्कशंस में अलग अलग बी टाउन्स में कि आपको एंकर का व्यू पॉइंट जानना है कि आपको जो डिबेट में गेस्ट आ रहे हैं उनका व्यू पॉइंट जानना है. ज्यादातर जगहों पे वो एंकर का व्यू पॉइंट जानना चाहते थे और पब्लिक ने ये जवाब दिया राहुल भाई कि मैं एक्स वाई जी प्रवक्ता को तो कहीं और भी सुन लेता हूं पर आपकी आवाज कहीं नहीं सुन पाता हूं. तो आपका क्या व्यू पॉइंट है, ये स्टडी का पार्ट है. अच्छा, प्रवक्ता के चुनाव में भी एंकर का व्यू पॉइंट होता है या चैनल का व्यू पॉइंट होता है? ये सर्वे ऐसा ही होता है, ये ऐसा ही सर्वे है जैसे बार्क है. तो मैं हमारी करेंसी वही आज की तारीख में, आप मानो ना मानो, राज्यसभा टीवी हो, कल तक आप भी कहीं और थे तो आप भी मानते उसको. मैं तब भी ऐसे ही बोलता था. यू कैन क्वेश्चन एवरीथिंग द वे पॉलिटिक्स इज गोइंग लास्ट ईयर एंड द ईयर बिफोर इट वाज सेड दैट व्हाई इज देयर द शिफ्ट टू द राइट द वर्ल्ड ओवर. And a political scientist very rightly said that democracies are becoming illiberal because liberals became undemocratic. That can be said of the media too. They became a cozy club. That club is being challenged. Correct. And so this discussion is happening. And I think it's in the positive light. Yes. यही बात हम बाहर कर रहे थे जब. समय चुकी खत्म हो रहा है रोहित भाई. आपने भी इतनी सी बात मैं रखना चाहता हूँ कि let us not be completely cynical and dismissive. No, absolutely not. Despite all these challenges which are there, I am very happy that there are. देर आर प्लेटफॉर्म्स. अब जैसे मिलिंद जी जो कर रहे हैं, माई कॉम्प्लीमेंट्स टू हिम, इन्होंने बड़ा अच्छा इन्होंने मुहिम शुरू कर रखी है. जिस डेटा की मैं बात कर रहा हूँ, जिसको मैं भी चैलेंज करना चाहता हूँ लेकिन मेरे पास मैकेनिज्म नहीं है, अपने हिसाब से लोग कर रहे हैं, कम से कम वो स्क्रूटिनी हो रही है. ये स्क्रूटिनी किसी समय पर, मेरा मानना है किसी समय पर कन्वेंशनल मीडिया पर इतना दबाव बनाएगी कि साहब आप भी उस दिशा में जाइए. एक सवाल आपसे, आपने बहुत सवाल हमसे पूछ लिए जाते जाते, समय समाप्त हो रहा है, मैं अपनी एंकरिंग छोड़ नहीं सकता. आप मुझे जो हमें जो टॉपिक है उसी पे लौट के आ रहा हूँ डॉक्टर लाल, क्योंकि हम सब एंकर्स हैं, हम सब अपनी राय दे देते हैं, आपकी राय पता नहीं चलती. अगर प्राइम मिनिस्टर इस देश में आज़ादी के 70 साल के बाद एक प्रोग्राम शुरू करता है स्वच्छ भारत, उसको दिखाना वो प्रोपेगेंडा है कि एडिटोरियल कंटेंट है? प्लीज, आई थिंक इट्स एब्सोल्युटली द ड्यूटी ऑफ एवरी सिटीजन टू पार्टिसिपेट इन एनीथिंग द रूलिंग पार्टी और द गवर्नमेंट दैट हैज बीन इलेक्टेड. And TV networks are also part of the country. So the guidelines being set by the country, you know, there's nothing wrong in it. It's not propaganda from that perspective. You may have strong opinions about the person who is running the country or not. That's separate. Quick question, last one. Then we'll open it for the audience. I have observed a lot of celebrities who are primarily celebrities in the movie space or some other space. They've overnight become experts on almost everything from artificial intelligence to zoology. And whenever there is an issue with the TV networks have, they go to some celebrity, some filmmaker, and he has a, you know, well thought out of opinion, which is totally wrong.
but he's imposed on the public. Is this justified? I think we are a country that has a lot of conversation and debate on chai stalls. Right. Everybody in India is an expert. Okay. You can ask the person who's making your tea. You can ask your maid. She will have an opinion on who should you vote for and who you shouldn't. I used to live in a society of journalists. Somebody came to deliver pizza. Right. The lady asked the pizza delivery boy, "Kisko vote doge?" Usne jawab diya. Upar se kisi ne bola, "Usko kyun doge?" There was a full discussion. Correct. On why a party should be voted. So celebrities are faces. That is why they sell. Everyone in this country has an opinion. And, same thing. हम एक ऐसे दौर में जी रहे हैं ना जहाँ देश के बड़े-बड़े पत्रकार भी शाम को खुशी से ट्वीट करके बताते हैं मैं टैक्सी में था और मैंने टैक्सी में फलाने ड्राइवर से बात की और ड्राइवर ने बताया भाई ये तो जा रहा है और उससे वो तय कर देता है कि अब मैं देश के ओपिनियन को इस दिशा में लेके जाना चाहता हूँ. सेम थिंग लाइक तो फिर तो हर कोई जब राय दे ही सकता है तो ठीक है फिर सबकी राय ली जाए. फिर फिल्म स्टार की क्या गलती है कि वो फिल्म स्टार नहीं. अगर लोग अगर सुमित जी का शो देखने या रोहित जी का शो देखने आते हैं उनकी राय चाहते हैं सिमिलरली उन्हें एक्टर्स की भी चाहिए. जो पब्लिक फेस है पब्लिक फिगर है उनकी ओपिनियन उन्हें सुनने में मजा आता है. और अगर आप पूछेंगे हो सकता है हम 50 एक्टर्स को पूछते हैं 40 मना कर देते हैं 45 मना कर देते हैं 5 तो दे देंगे ओपिनियन जो देंगे उनके हम चला देंगे. सिंपल मेरा सिर्फ इतना सा कहना डॉक्टर लाल की राय हम दिखाते होंगे कि एक्टर्स की जो किसी मतलब की नहीं होगी आपकी नज़र में आप मत मानिए ना उनकी राय. हम लोग डेमोक्रेसी में रह रहे हैं यार रिजेक्ट कर दीजिए लोगों को. हमारे साथ प्रॉब्लम ये है कि हम सबकी हाँ में हाँ मिला देते हैं. हमको ना बोलना नहीं आता. वी शुड लर्न हाउ टू से नो.